एक पत्नी अपनी सहेली को समझा करके बोली है स्त्री कि हमारे जो सैया है ना वो पैसे के बड़े लालची है, परदेश में ही पड़े रहते, उन्हें कोई चिंता नहीं घर की। और बोले कि पैसा बड़ी चीज राजा घर नहीं आए, पैसा बड़ी पैसा बड़ी चीज राजा घर नहीं आए, पैसा बड़ी। बोली समझा करके बहना, बंगला पुराने हुई गए, पुराने हुई गए बंगला। बंगला पुराने हुई गए, पुराने हुई गए, खसकन लगी राजा घर नहीं आए, खसन। और मैं रिंकू शास्त्री परम पूजनीय गुरुदेव राम बहादुर शास्त्री जी का शिष्य हूँ, और ये आप देख रहे हैं राधा रानी वीडियो के माध्यम से। पैसा बड़ी चीज राजा घर नहीं आए, पैसा बड़ी। और सतवीर देवर सयानी हुई गए, सयानी हुई गए, देवर सयानी हुई गए, सयानी हुई गए, बनी रहे अति नीच राजा घर नहीं आए। और मुन्नेस समझाए की बोली, बहना हमारे साजन को कोई चिंता ना है, देवर अट्टम पट्टा होएगा, वो कुछ पूछ मत को पे घर की बात किनते कहें। नीरेश नदी सियानी हुई गई, सियानी हुई गई। और हमारे सभी प्रोग्राम आपको मिलते रहेंगे। सुशांत मोबाइल सेंटर गोल चक्कर गिरोर, कृष्णा मोबाइल सेंटर गोल चक्कर गिरोर। बोली समझा करके, नदी सयानी हुई गई, सयानी